अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक व कमेंट्स जरूर करें। आपका अपना चैनल ट्रू मीडिया। काट काट कर पेड़ सब जंगल किए तबाह, काट काट कर पेड़ सब जंगल किए तबाह, तरस रहे अब छाँव को हम भर भर कर आह, तरस रहे अब छाँव को हम भर भर कर आह। पर्यावरण दिवस पर आयोजित इस काव्य गोष्ठी का आरंभ मैं वसुधा कनुप्रिया जी को बुलाकर कर रही हूँ। वो आएँ और अपना काव्य पाठ करें। पशु पक्षी वृक्ष लताएं इन सब से संसार, पशु पक्षी वृक्ष लताएं इन सब से संसार, ओ मानव तुम कर चलो इन सभी से प्यार, इन सभी से प्यार बचा लो ये फुलवारी, करो सभी शुभ काम धरा हो सरस न्यारी, कहे कनु ये बात समझ लो सारे सच्ची, धरती पर अधिकार बराबर है पशु पक्षी। बहुत शुक्रिया। और चंद मैं अशार पेश करती हूँ। मैं शजर हूँ मुझ पर तरस खाइए, मैं शजर हूँ मुझ पर तरस खाइए, आरियाना मुझ पर यूँ चलवाइए, मैं शजर हूँ मुझ पर तरस खाइए, आरियाना मुझ पर यूँ चलवाइए, मैंने पत्थर खाकर भी फल दिए, मैंने पत्थर खाकर भी फल दिए, मुझको बेदर्दी से मत कटवाइए, इन्हीं के सायों में आप सुस्ताए हैं, इन्हीं के सायों में आप सुस्ताए हैं, रहम थोड़ा इन शाखों पर खाइए। और ये चीज़ देखें कि मैंने ईंधन दिया कागज़ भी दिए, मैंने ईंधन दिया कागज़ भी दिए, इस शजर पर दया कुछ दिखलाइए। और ये सुनिए कि हम न हो तो खो जाएगा संतुलन। पर्यावरण दिवस की बात है तो एक इकोलॉजिकल सिस्टम और बैलेंस है उसको बनाकर रखने की बहुत आवश्यकता है। तो मैंने कहा है कि हम न हो तो खो जाएगा संतुलन, खुद पे खतरा खुदारा मत लाइए, आपसे है फरियाद यह पेड़ की, आपसे है फरियाद ये पेड़ की, मेरी हस्ती मिटाते मत जाइए, मैं शजर हूँ मुझ पर तरस खाइए, आरियाना मुझ पर यूँ चलवाइए। बहुत बहुत शुक्रिया। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक व कमेंट्स जरूर करें। आपका अपना चैनल ट्रू मीडिया।